नमस्कार दोस्तों, एग्रीटेक गुरुजी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त सुरेश। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने खरपतवार मशीन का डेमो देखा था, खेत में किस तरह काम करे और काम मिलेगी ये जानकारी ली थी। अब इस वीडियो में हम जानकारी लेंगे इसके क्या क्या फीचर आते हैं, ये किस तरह काम करते हैं और इसको किस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए यह आज का वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हर बार की तरह मेरी आपसे एक विनती है कि चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं करा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास आए घंटे के निशान को दबा ले, ताकि इस तरह के जो भी कोई मैं वीडियो डालूं आपको इसका तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो ये जो पीछे आपको कल्टीवेटर दिख रहा है, मेन काम इसका कल्टीवेटर का ये है कि खेतों से खरपतवार निकालना। ये 9 टाइल्स में बना हुआ एक कल्टीवेटर है जो मोटरसाइकिल के पीछे लग रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब ये काम कैसे करता है मुख्य तौर से कि ये 9 टाइल्स आपको दिख रही है, ये एडजस्टेबल टाइल्स है। इन नट बोल्ट को आप खोल के इन टाइल्स की साइज को एडजस्ट करते हैं, यानी कि हम अलग अलग फसलें बोते हैं, जैसे कि कपास हो गया, मक्की, मूंगफली, सोयाबीन में हम कतार से कतार की दूरी अलग अलग रखते हैं, जैसे किसी की चौड़ाई ज़्यादा और किसी की कम। तो उसको एडजस्ट करने के लिए ये एडजस्टेबल टाइल्स दी गई, जिसकी सहायता से हम एडजस्ट करके खेतों की निराई गुड़ाई कर सकते हैं। और काफ़ी मजबूत क्वालिटी की बनी हुई टाइल्स है और नीचे ये फर्री लगी हुई, जिसकी सहायता से खरपतवार बाहर निकलता है। ये कल्टीवेटर की साइज को एडजस्ट करने के लिए एडजस्टर दिया गया है, जिसकी सहायता से आप कल्टीवेटर का लेवल आगे पीछे का सेट कर सकते हैं। अब बाकी आगे बढ़ते हैं नीचे। तो अब आपको जैसे कि दिख रहा होगा कि ये चेन सिस्टम पे बना हुआ जुगाड़ है, जो आगे मोटरसाइकिल के सारे से चेन आ रही है जो पीछे लगाई गई है। और ये काफ़ी बैठने के लिए मडगार्ड वगैरह दिए गए हैं, जहां आप बैठ सकते हैं। इधर आपको टूल बॉक्स, जहां आप छोटे मोटे पाने वगैरह रख के ज़रूरत का सामान इस टूल बॉक्स में रख सकते हैं। ऊपर आप देख रहे हैं कि शानदार कैनोपी लगी हुई है, जिस कैनोपी से आपको ड्राइवर को बड़ी छांव महसूस हो और आराम से दिन भर काम कर सके। अब दोस्तों बात निकलती है कि ये कौन सी तरह की मोटरसाइकिल को खींच पाएगा। जहाँ तक मुझे पता और मेरा मानना है कि जैसे ये राजदूत काफ़ी पुराना मॉडल मोटरसाइकिल है, शायद अब बाज़ार में मिलती भी नहीं है। इस मोटरसाइकिल के लगा के मान लो कि 100 सीसी की जो भी मोटरसाइकिल होगी उसके ऊपर तो आप पल्सर, अपाचे वगैरह कुछ भी ले लो, सभी पे चल जाएगा। बाकी मेनली इसमें ऐसा सिस्टम सेट किया गया है कि जैसा मोटरसाइकिल के पावर को 5 गुना तक बढ़ा देता है। तो आपको किसी भी प्रकार की पुरानी से पुरानी मोटरसाइकिल के ऊपर आप इसको सेट करा सकते हैं और अपने लिए एक बढ़िया जुगाड़ तैयार करवा सकते हैं। दोस्तों ये है लिफ्ट का सिस्टम, जिसकी सहायता से आप पीछे कल्टीवेटर का लिफ्ट को यहाँ पैर से जैसे ही पुश करेंगे पीछे कल्टीवेटर ऊपर आ जाएगा इस तरह। और जैसे ही आपको खेत में, इस खेत से दूसरे खेत में ले जाना हो तो ये लॉक आप ऐसे लगा देंगे और ये ऊपर रह जाएगा कल्टीवेटर। अब मेन चीज़ आती है कि आपको खेत में जब खरपतवार निकालेंगे तो लेवल एडजस्ट करने के लिए साइज कैसे सेट करेंगे। इसकी सहायता से आप खेत में कितने डीप तक आपको निराई गुड़ाई करनी उसको इससे सेट कर सकते हैं। इस एडजस्टर की सहायता से आप कल्टीवेटर को एक फिक्स जगह पे सेट कर देंगे, जिसकी सहायता से आप खेत में एक निश्चित लेवल पे खेत की निराई गुड़ाई कर सकेंगे। दोस्तों आपको खेत में लेवल यहाँ तक सेट करना, तो इस नट को आप नीचे उतार देंगे, ये इसके सहारे आके यहाँ अटक जाएगा और आपको खेत में उसी लेवल से पीछे कल्टीवेटर चलता रहेगा। और जब आपको ऊपर उठाना तो ऊपर उठा के इस लॉक को बड़ी आसानी से आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी इस कल्टीवेटर पे जो जुगाड़ बना हुआ मोटरसाइकिल पे खरपतवार निकालने का कल्टीवेटर जुगाड़। इसको हम किस तरह से फिट करेंगे और कैसे खेत में चलेगा, इस वीडियो में पूरी जानकारी ली। अगर आपको ये कल्टीवेटर जुगाड़ पसंद है और आप इसको खरीदना चाहते हैं तो ये नंबर दिए गए हैं जो आपको स्क्रीन पर भी दिख रहे होंगे। कृष्णा कृषि यंत्र बड़ी सादड़ी जो इस कल्टीवेटर जुगाड़ को बनाती है। वैसे आपको बाइक आपको खुद को लेके जानी पड़ेगी और ये जुगाड़ आप पीछे बना देंगे। दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये कल्टीवेटर का जुगाड़ जो मोटरसाइकिल पे बना हुआ है, अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूँ बहुत जल्द एक नए वीडियो में। जब तक के लिए जय जवान जय किसान।